નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં આજે આપણે ધોરણ સાતની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપેલ છે તો આજે આ વિડીયોમાં આપણે ધોરણ સાતની જે નવ સ્વ અધ્યયન પોથીમાંથી હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર બે તબ યાદ તુમ્હારી આતી હે તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે અહીંયા જોઈશું જે નવી સ્વ અધ્યયન આવેલી છે જેમનું તમે અહીં પોસ્ટર તમને દર્શાવેલું છે હવે આપણે આ ભાગ પ્રમાણે સ્વ અધ્યયન આવશે તો આ આપણો પ્રથમ ભાગ છે પ્રથમ ભાગમાં દરેક વિષયના એક બે ચેપ્ટર હશે અને ત્યારબાદ બીજો ભાગ ત્રીજો ભાગ ચોથો ભાગ આવશે

चौरस बॉक्स में खरा का निशान नंबर एक मैदानों में हरियाली कब लहराती है तो जब उसे जब उसे गिरती है। बे, कलिया है? नंबर दरवाज़े खोलकर कब सुबह हो होते ही नंबर तर खुशबू की लहरें जब घर से बाहर आ दौड़ लगाती है वाक्य में रेखांकित शब्द लहर का अर्थ होता है क्या तरंग नंबर चार सृष्टि की रचना करने वाला शब्द समूह के लिए एक शब्द क्या होता है तो सिर्जन हार नंबर पाँच सही शब्द चुनिए तो जो है बहुत से मस्ती नंबर छः शब्दार्थ के गलत जोड़ पहचानिए हरियाली जब्बर जमीन प्रश्न एक ब काव्य पंक्तियां पूर्ण कीजिए जब छमछम बूंदे गिरती है बिजली चमचम कर आती है मैदानों में बन बागों में जब हरियाली लहराती है त्यार पी जो है प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए नंबर एक सुबह होते ही चिड़ियों के अलावा कौन कौन अपनी प्रतिक्रिया देते हैं तो जब उसे सुबह होने पर आकाश में तारे छिप जाते हैं रात का अंधेरा दूर होने लगता है पूर्व दिशा में सूर्योदय के पहले लाली छा जाती है पंछी चहचहाने लगते हैं कलिया खिलने लगती है फूलों की सुगंध हवा में फैलने लगती है इस प्रकार सोई हुई प्रकृति जाग उठती है नंबर बी हमें प्रभु की याद कब कब आती है तो हमें प्रभु की याद तारे सूरज चांद सागर पर्वत आदि प्रकृति के सुंदर और अद्भुत रूपों को देखकर आती है नंबर ज्यादा बारिश होने से क्या होता है ज्यादा बारिश होने के कारण जगह जगह पानी भरने लगता है ज्यादा बारिश होने से गंदगी मच्छरिया कीड़े मकोड़े पनपने की ज्यादा आशंका रहती है किसानों को खेतों में नुकसान होता है शहरों में वाहन व्यवहार भी ठप हो जाता है ज्यादा बारिश होने से बाढ़ भी आने की आशंका रहती है नंबर चार बारिश न होने से क्या होता है बारिश न होने से धान मक्का गन्ना बा, बाजरा सहित अन्य फसलों की पानी की जरूरत पूर्ण नहीं होती बारिश न होने से पानी के पानी की तंगी रहती है नदी नाले सूख जाते हैं पशु पशु पकस, पक्षी पानी की तंगी से व्याकुल हो उठते हैं नंबर पांच छम छम जैसे अन्य शब्दों को ढूंढकर लिखिए तो खोज खोज चम चम ठंडी ठंडी छम छम नंबर छ हरियाली लहराने से हमारे जीवन में क्या परिवर्तन होता है तो हरियाली का हमारे जीवन में बहुत महत्व है हरियाली लहराने से किसान खुश खुशहाल हो जाते हैं हमारे जीवन के लिए उपयोगी उप फल फूल और कई चीज़ें हमें आसानी से मिल सकती है प्रकृति का संतुलन बनाने के लिए भी हरियाली अनिवार्य है पेड़ पौधा लहराने से प्रकृति का सौंदर्य खिल उठता है और बहुत सारे पर्यटक स्थलों पर लोगों की भीड़ प्रकृति की ये हरियाली देखने के लिए उमड़ पड़ती है इस प्रकार नंबर बारिश किस स्वरूप में धरती पर गिरती है तो वर्षा ऋतु में बादल बरसते हैं तब पानी की बूंदे छम, -छम की आवाज करती है ऐसा लगता है जैसे वे नृत्य कर रही हो उस समय बिजली भी चमकती है ऐसा लगता है जैसे वे नृत्य देखकर आकाश का चेहरा खुशी से चमक उठता है प्रश्न नंबर त्र उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द कोष्टक में से ढूंढकर वाक्य में प्रयोग कीजिए तो जो ये। खुशी तो आनंद दुनिया तो जगत खुशबू तो महक और लहर तो तरंग जो ये उदाहरण में आपलू है ते रीतना आप अक्य बनावाना छे नंबर एक दुनिया तो जगत दुनिया बहुत छोटी है जगत बहुत छोटा है नंबर बी खुशबू महक गुलाब की खुशबू बहुत अच्छी है गुलाब की महक बहुत अच्छी है लहर तो तरंग ध्वनि की लहर सुनाई दे रही है ध्वनि की तरंग सुनाई दे रही है

वाक्य प्रयोग पानी की लहरें आ रही है पानी की लहर आ रही है नंबर त्रन बिजलियां बिजली वाक्य प्रयोग बिजली गिर रही है बिजलियां गिर रही है नंबर चार कली कलिया वाक्य प्रयोग बगीचे में कली खिली है बगीचे में कलिया खिली है नंबर पाँच लड़का लड़के वाक्य प्रयोग वहाँ लड़का खड़ा है वहाँ लड़के खड़े हैं प्रश्न पाँच निम्नलिखित शब्दों के, के अर्थ शब्दकोश में से ढूंढकर लिखिए नंबर एक हरियाली तो हरे भरे पेड़ पौधों का समूह नंबर बे मस्ती आनंद उल्लास नंबर तीन लहर तरंग हवा का झोंक नंबर चार चिड़िया तो पंछी गौरैया नंबर पाँच सृजनहार ईश्वर नंबर छः जग तो दुनिया संसार प्रश्न पाँच ब निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में आधार पर लिखिए तो जो में तो कागज कंगन, जंगल, क्षमा, ज्ञान। प्रश्न नीचे दिए गए शब्दों के तुरंत बाद शब्दकोश में आने वाले शब्द लिखिए नंबर एक बहुत भाई मैदान यौवन मुस्कान युग बाहर भालू खुशी घर पथिक फनस ત્યાર પછી પ્રશ્ન 6 અ કોષ્ટક મેસે دیے گئے શબ્દો کے આધાર پر પ્રશ્ન વાક્ય બનાઈએ નંબર 1 વેદાંત દોડ رہا ہے કોણ તો કોણ દોડ رہا ہے ત્યાર પછી છે નંબર 2 ધરતી પર بارش गिर रही है कहां بارش कहां पर गिर रही है नंबर 3 सुबह में चिड़िया खुशी के गीत गाती है कब तो चिड़िया कब खुशी के गीत गाती है नंबर चार सेठ ने कुत्ते के गले में पट्टा बांधा क्या सेठ ने कुत्ते के गले में क्या बांधा नंबर पाँच शिकारी ने गोली से हिरण को मारा किससे शिकारी ने किससे हिरण को मारा नंबर छह मुक्त होने से कुत्ता खुश हो गया क्यों कुत्ता क्यों खुश हो गया नंबर सात मैं सब के साथ अच्छा व्यवहार करता हूँ कैसा तो मैं सबके साथ कैसा व्यवहार करता हूँ प्रश्न छह वाक्य के सामने खरा का निशान कीजिए जो ये नंबर एक मा लड़कियां खेलती हैं नंबर में सेहत के लिए मुस्काना जरूरी है नंबर त्रण अब पछताए हो क्या जब चिड़िया चूक गई खेत नंबर चार लाखा चकित हो गया प्रश्न सात निम्नलिखित भावार्थ वाले काव्य पंक्तियाँ लिखिए जो ये अही नंबर एक ने अंदर दूर दूर आती हुई ठंडी हवा मस्ती लेकर आती है तब ये जगत पिता परम पिता परमात्मा तुम्हारी याद आती है तो जब ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ठोकर लाती है हे जग के सृजनहार प्रभो तब याद तुम्हारी आती है त्यार पछी नंबर बे सुबह होते ही कलिया अपने दरवाजे खोल खोल कर दुनिया पर मुस्काती है कलियों की मुस्कान से सुगंध की लहरें बाहर आकर दौड़ आ लगाती है तो ही जब उसके सके कलिया दरवाजे खोल खोल जब दुनिया पर मुस्काती है खुशबू की लहरें जब घर से बाहर आ दौड़ लगाती है प्रश्न सात ब निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ लिखिए जो यही पहली पंक्ति है जब बहुत सुबह चिड़िया उठकर कुछ गीत खुशी के गाती है तो भावार्थ चिड़िया भोर से भोर में जल्दी उठकर इस तरह चहचहाने लगती है जैसे वे खुशी के गीत गाती रही है नंबर बे मैदानों में बन बागों जब हरियाली लहराती है તો ભાવાર્થ બનશે વર્ષાઋતુ મેં છમ કર વર્ષા કે બુંદે ગીરતી હૈર કર બીજળી ચમકતી હે હૈબ મેદાનો વનો ઓર બાગો મેં હરિયાળી લહેરાતે લગતી હે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની સ્વ અધ્યયન પોથી છે તેમના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે અને આ વિડીયોની લિંક પીડીએફની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો તેમનો પણ તમે જરૂરથી અભ્યાસ કરી લેજો